दोस्तों, ये रेफ्रिजरेटर का नीचे वाला हिस्सा है। अभी मैं इसको इसके ये पेच खोल के तो स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए से पहले मैंने इनको लूज़ कर लिया था। अभी इनको मैं खोल के इससे ये जो नीचे वाली प्लेट होती है ना, हमारे पाकिस्तान में जो फ्रिजें हैं इनके पीछे हमारा ये थर्मोस्टेट का ये फंक्शन लगा होता है। जब इसके ऊपर एक ख़ास मिक़दार में ठंडक हो जाती है तो ये ऊपर लगे थर्मोस्टेट को ये प्लेट सिग्नल देती है कि अब इस रेफ्रिजरेटर को बंद कर दिया जाए, और कंप्रेसर को सिग्नल जाता है और हमारा जो रेफ्रिजरेटर होता है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है एक ख़ास वक्त तक, जब तक कि इसकी जो यहाँ पे प्लेट है उससे ठंडक ख़त्म ना हो जाए। जैसे ही ये थोड़ा सा हीटर यानी कि हीट होगी तो ये सिग्नल फिर से जाएगा हमारे कंप्रेसर को, और उसके जो पावर है वो ऑन हो जाती है और हमारा कंप्रेसर जो है वो फिर से ऑन होता है और रेफ्रिजरेटर फिर से चलने लग जाता है। तो ये जो पाइप इसके दो जा रहे हैं, ये पाइप ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जाके ऊपर वाला जो फ्रीज़र है इसका ऊपर वाला जो खाना है उसके साथ यहाँ पे ये आके पाइप इससे के साथ अटैच होते हैं, और नीचे जो कूलिंग है इन दो पाइपों के ज़रिए से जाती है। यहाँ से ये दो पाइप निकल रहे हैं। बाकी ऊपर वाला हिस्सा हम जो देसी तरीके से निकालेंगे। क्योंकि यहाँ से जो फ्रिज डैमेज है पहले ही, तो यहाँ से ये इसकी जो प्लेट का ये ऊपर वाली प्लेट के साथ जो एक कनेक्शन जा रहा है, यहाँ से ये बाहर निकलना शुरू हो गया है। तो हम इसको यहाँ से ऐसे काट देंगे ताकि इसका कनेक्शन ख़त्म हो जाए और फिर इसको निकाल लेंगे। ये तो दोस्तों ये इसका ये चीज़ है ना, ये ऊपर थर्मोस्टेट को सिग्नल जाता है और इसके ज़रिए से हमारा रेफ्रिजरेटर है उसका ऑटोमेटिक जो सिस्टम होता है इसमें थर्मोस्टेट तो जी हमने इस प्लेट को उतार दिया। अब हम जब न्यू इसमें प्लेट लगाएंगे तो यहीं से पाइप उसके गुजार के ऊपर ले जाएंगे और इस चीज़ को हम ऐसे पीछे इसके ऐसे ही
इधर लगा देंगे, इधर ही रख देंगे इसको।